نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون وقال تعالى في مقام آخر وقفوهم إنهم مسؤولون وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه رواه الترمذي أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستو عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت کرم ہے ہمارے اوپر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کی زندگی میں ایک مرتبہ اور جمعہ کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ورنہ نہ جانے کتنے لوگ ایسے تھے کہ اس جمعہ سے پہلے تو زندہ تھے لیکن اس جمعہ کے آنے سے پہلے پہلے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس چلے گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمارے اوپر کرم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نا بہت ساری نعمتیں ہیں اور اتنی نعمتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ میری نعمتیں انسانوں پر اتنی ہیں کہ تم گننا چاہو تو گن نہیں سکتے اب ایک آدمی عام آدمی تو یہ سوچے گا یار کون سی نعمت ہے جس میں گن نہیں سکتا ہوں تو اس کے لیے یہ بات ہے کہ وہ بھائی اس کو یہ کہا جائے گا کہ اپنی آنکھ پھوڑ یا اپنا ایک ہاتھ کاٹ دے یا اپنا ایک کان کاٹ دے یا اپنا ہونٹ کاٹ دے یا اپنے پورے دانت توڑ دے تو ان کا کہ یار ایسا تو نہیں کر سکتا پھر اس سے کہا جائے گا کہ یہی وہ نعمتیں ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ایسی ہیں کہ آدمی گن بھی نہیں سکتا بہت ساری نعمتیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی انہیں نعمتوں میں سے ایک نعمت ہمارے پاس ہے فون موبائل یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے لیکن یہ یاد رکھیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی نعمت ہے آپ کے پاس اگر اس کی شکر گزاری کر رہے ہیں اس کی قدردانی کر رہے ہیں تو وہ ہمارے لیے دنیا میں بھی نفع بخش ہے اور آخرت میں ہمارے لیے نفع کی ذریعہ بنے گی اور ہمیں بخشوائے گی لیکن اگر کسی نعمت کا ہم ناشکری کریں گے ناقدری کریں گے تو وہ دنیا میں بھی ہمارے لیے وبال ہے اور آخرت میں بھی ہمارے لیے وبال ہے اب جو لوگ فون کا استعمال صحیح کر رہے ہیں وہ دنیا میں بھی کامیاب کیونکہ دنیا میں اس لیے کامیاب ہیں کہ ان کے جو صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے ان کے نامہ اعمال میں جو ہے گناہ نہیں لکھے جا رہے اب اگر کوئی غلط استعمال کرے گا فون کا تو اس کے نامہ اعمال میں جتنی مرتبہ وہ گناہ کرے گا فون کے ذریعے سے اتنے ہی گناہ لکھے جا رہے ہیں اور اتنی ہی اس کی نیکیاں ختم ہو رہی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں ہمارے پاس کرامن کاتبین ایک یہاں پر دائیں کاندھے بائیں کاندھے دونوں فرشتے مقرر ہیں اور ہماری ہر چیز کو ہمارے ہر عمل کو وہ اپنے رجسٹر میں لکھ لیتے ہیں تو اب آدمی یہ سوچے کہ میں فون کے ذریعے سے کوئی واہیات اور کوئی گندی چیز دیکھ رہا ہوں یا فون کا استعمال غلط کر رہا ہوں تو یہ فرشتے میری ہر چیز کو نوٹ کر رہے ہیں یہاں تو بچ جائے گا لیکن قیامت کے دن نہیں بچ سکے گا اور آج احساس بھی نہیں ہے آج افسوس بھی نہیں ہے آج آدمی سوچتا بھی کچھ بھی نہیں ہے کرنے دو جانے دو لیکن ایک دن آئے گا کہ اس دن آدمی کو احساس بھی ہوگا اور افسوس بھی ہوگا اور اس دن آدمی سوچے گا کاش کہ میں سب غلطی نہ کرتا تو کتنا اچھا ہوتا تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگ جن لوگوں نے دنیا کے اندر ظلم کی زیادتی کی اور یہ ظلم دوسرے کے اوپر نہیں ہے آدمی اگر فون غلط استعمال کر رہا ہے تو یہ دوسرے کے اوپر ظلم نہیں ہے یہ اپنے ہی اوپر ظلم ہے حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا لوگ خود اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں ایک آدمی اگر کسی کا مرد قتل کر دے اور پولیس والا اس کو پکڑے وہ کہے کہ بھائی میں نے ظلم نہیں کرا تو پولیس والے کہیں گے ہم نے تھوڑی ظلم کیا تو نے مرڈر کر کے اپنے لیے خود جیل کو لکھا ہے تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکاموں پر عمل نہ کر کے نافرمانی کر کے آدمی اپنے آپ کو جہنمی خود بنا رہا ہے تو فون کا استعمال صحیح ہو تو قیامت کے دن جن لوگوں نے دنیا کے اندر نافرمانی کی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کو فرمائیں گے وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ جب وہ لوگ اپنے انجام کی طرف جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں نے فرمائیں گے کہ ان کو روکا جائے ان کو روکا جائے اور دنیا کے اندر فرمایا کہ ان کو روکو ان کو سمجھاؤ ان کو بتاؤ ان پر پابندی لگاؤ ان کو پوچھو کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ ان کو روکو وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ ان کو روکا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ زندگی کے بارے میں تم نے زندگی کس طرح گزاری ہے
तो हर आदमी, जो आदमी अपने फ़ोन का गलत इस्तेमाल कर रहा है, तो वो हर आदमी ये सोचे कि मुझसे क़यामत के दिन पूछा जाएगा और अल्लाह तबारक व ताला मुझसे क़यामत के दिन पूछेंगे। तो सबसे पहले आदमी याद रखे, मुफ्ती तकी उस्मानी मद्दज़िल्लाहु अलैह ने फरमाया कि अगर कोई आदमी फ़ोन इस्तेमाल कर रहा है और उसको ये मालूम है कि मैं फ़ोन का सही इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो उस आदमी के लिए तो मोबाइल लेना, फ़ोन लेना और रखना कोई बड़ी बात नहीं है, रख सकता है, रखना जायज़ है। लेकिन अगर एक आदमी का सडर है, मैं फ़ोन इस्तेमाल करूँगा, मैं मोबाइल लूँगा और मोबाइल इस्तेमाल करूँगा, तो मोबाइल लेने के बाद उसका गलत इस्तेमाल करूँगा, उसमें वाहियात चीज़ें रखूँगा, तो फरमाया मुफ्ती तकी उस्मानी ने कि ऐसे आदमी के लिए तो फ़ोन लेना जायज़ नहीं है। जिस तरह एक आदमी बाज़ार जाए और जहर की बोतल ख़रीदे, अब उसको मालूम है कि मैं जहर की बोतल खुद पी जाऊँगा, तो ऐसा आदमी को तो लोग भी बेवकूफ़ बोलेंगे, भाई तू बेवकूफ़ है। या कोई आदमी बाज़ार गया, चूहे मारने की दवाई लेके आया, तो वो खुद के लिए ले रहा है तो वबाल है, चूहे मारने के वास्ते ले रहा है तो भाई कोई बात नहीं है। तो इसी तरह मोबाइल भी अगर कोई आदमी सही इस्तेमाल के लिए ले रहा है, बहुत अच्छी बात है भाई, उसके लिए जायज़ है। और जिस आदमी को यह मालूम है कि मैं फ़ोन लूँगा, मोबाइल लूँगा और इसके ज़रिए मैं वाहियात चीज़ें देखूँगा, ख़राब चीज़ें देखूँगा, अपनी ज़िंदगी को जो है गंदा बनाऊँगा, और इसमें जो है बहुत सारी ऐसी वाहियात चीज़ें हैं, फाहिशी वाली चीज़ें हैं, और इसमें औरतों को देखूँगा, तो ऐसे आदमी के लिए यह है कि भाई ऐसा आदमी जो है कंट्रोल नहीं कर सकता अपने ऊपर, तो ऐसे आदमी के लिए फ़ोन लेना, मोबाइल लेना जायज़ नहीं है, ऐसा आदमी ना ले तो ही बेहतर है। और इस ज़माने का जो सबसे बड़ा फितना है वो है फ़ोन, इस ज़माने का सबसे बड़ा। यानी एक आदमी, जो आदमी किसी की तरफ नज़र उठा के भी नहीं देख सकता, जो आदमी डरता है और जिस आदमी का किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो आदमी फ़ोन लेकर, अब उसने फ़ोन लेकर सारी दुनिया अपनी मुट्ठी में कर ली है, अब वो अपने अंदर घर में रूम में बैठकर जो चाहे कर सकता है, जो गुनाह चाहे वो कर सकता है, पूरी दुनिया उसके पास है। तो इस गुनाह से बचना इस ज़माने में बड़ा मुश्किल है। इस ज़माने में औरत से भी बड़ा फितना फ़ोन है, माल से और दौलत से और हर चीज़ से सबसे बड़ा फितना फ़ोन है, फ़ोन। क्योंकि कोई आदमी औरत से, लड़की से ताल्लुकात बनाए तो बड़ा मुश्किल है, मुश्किल होता है, पैसे कमाए और पैसा उसके लिए बाद में वबाल बने तो पैसे कमाना भी बड़ा मुश्किल है, लेकिन फ़ोन ज़रा आसान है, बहुत आसान है, फ़ोन लिया और गुनाह में मुबतला हो गया। तो इस ज़माने का अगर सबसे बड़ा कोई फितना है तो वो फ़ोन है। और फ़ोन आदमी अगर ख़रीदे, पहली बात तकब्बुर के वास्ते ना ख़रीदे। कुछ लोग आज फ़ोन तकब्बुर के वास्ते ख़रीदते, मैं बड़ा फ़ोन ख़रीदूँगा, लोग मेरी वाहवाही करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अगर किसी आदमी के दिल के अंदर राई के दाने के बराबर, राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा तो आदमी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। राई किसको बोलते? राई उसको बोलते हैं, ये राई नहीं है वो जो राय मिलती है, इस हदीस से मुराद ये नहीं है, राई नहीं है, राई के दाने के बराबर मतलब वो है धूप आ रही है और धूप में जो उड़ता हुआ कुछ दिखता है, लेकिन उसको पकड़ नहीं सकते अपन, जिसको ना अपन पकड़ सकते हैं, जिसको ना अपन पकड़ के तकसीम कर सकते हैं, उसको बोलते हैं राई। तो राई के दाने के बराबर भी किसी आदमी के दिल में तकब्बुर होगा। लेकिन आजकल फ़ोन लिए क्यों जा रहे हैं? तकब्बुर के वास्ते, मेरे पास बड़ा फ़ोन है, बड़ा फ़ोन चाहिए। अब उसके वालिद साहब की चाहे उतनी आमदनी है या नहीं है, लेकिन वालिद साहब पर जुल्म करके, ज़्यादती करके, ज़बरदस्ती वालिद साहब से जो है महंगा फ़ोन लेने तैयार है, दिलाया तो ठीक है, वरना फिर वालिद साहब का मुखालिफ हो जाता। और बाज़ लोग ने तो फ़ोन के लिए अपने वालिद साहब को कत्ल भी कर दिया। न्यूज़ देखें आप, अभी दो दिन पहले न्यूज़ देख रहा था मैं, एक बेटे ने अपने वालिद साहब को कत्ल किया और वालिद साहब के 22 टुकड़े किए, 22 टुकड़े, और 22 टुकड़े करके फ्रिज में रख दिए, कई को फ़ोन अय्याशी नहीं करने दे रहे वालिद साहब। तो जो आदमी के पास जितना है जिस वक्त, बस उसी में राज़ी रहे, ये अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा में राज़ी रहना है। अगर किसी आदमी की आमदनी उतनी नहीं है और आमदनी से ज़्यादा जो है पैर फैला रहा है, बोलते ना भाई जितनी बड़ी चादर है उतनी पैर फैलाना है, उससे बाहर नहीं। तो जितनी आदमी की आमद है, जितना कमा रहा है, उसके हिसाब से आदमी अपनी ज़रूरत को पूरा करे। ज़्यादा आदमी अपनी ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करेगा, ये भी होना वो भी होना, तो ऐसा आदमी जो है तकब्बुर के दायरे में दाखिल आएगा। और हुजूर ने फरमाया कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर होगा तो उस वो आदमी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। इसी तरह मुसनद अहमद की रवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी के दिल में तकब्बुर होगा तो वो आदमी उसी तकब्बुर के साथ दुनिया से चला गया, मर गया, तो वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकता। अब ये क्यों है? ये इसलिए है कि तकब्बुर सिर्फ अल्लाह के लिए है, तकब्बुर इंसानों के लिए नहीं है। तकब्बुर अगर किसी को करना है तो वो अल्लाह तबारक व तआला तकब्बुर करेंगे जिन्होंने इतनी दुनिया बसाई है, इंसान के लिए तकब्बुर नहीं है। तो इंसान जब तकब्बुर करेगा तो उसका हाल ये होगा कि वो जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दिया जाएगा और जन्नत में दाखिल भी नहीं होगा। तो हमारे पास जो नेमत है ना, ये फ़ोन एक नेमत है,
इस नेमत का इस्तेमाल इस तरह करें कि कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला हमसे जब पूछे इसके बारे में तो मैं अल्लाह तबारक व ताला के सामने हाजिर होकर बता दूंगा, देखो अल्लाह मेरा फ़ोन है, आप फ़ोन चेक कर सकते हैं कि मैंने अपने फ़ोन में कोई ऐसी गलत चीज़ नहीं देखी, ये आपके सामने हाजिर है। आज तो हमारे नौजवानों ने ऐसे सख्त लोग लगाए हुए हैं, इतने ख़तरनाक लोग लगाए हुए हैं कि उस लोग को खोलने के लिए कम से कम 30 सेकंड उसको खुद को लगते हैं और उसके अलावा कोई तो कोई और खोल भी नहीं सकता, कोई नहीं खोल सकता, इतने सख्त लोग लगाए हुए हैं। अगर किसी के नौजवान लड़के या लड़की ने सख्त लोग लगाए हुए हैं तो वो समझ जाएगा कि दाल में कुछ काला है। और आप अगर अपने बच्चे से फ़ोन मांग रहे हैं भाई फ़ोन दे, और वो फ़ोन देने के ये बोलता भाई मैं अभी थोड़ी देर में देता हूँ, या एक फ़ोन करके मैं आता हूँ ज़रा, या मैं अभी जाके आता हूँ अभी आता हूँ, अगर बहाने लगाए तो समझ ले कि आपका लड़का गलत राह पर चल चुका है। जब भी वालिद साहब फ़ोन मांगे और फ़ौरन फ़ोन देते हैं, वालिद साहब फ़ोन हाजिर है, जो आप चाहे देख सकते हैं ना इसमें लोक है, तो समझ जाए कि अभी आपका बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक है। जब आपके बच्चे ने अपने फ़ोन में सख्त लोक लगाने शुरू कर दिए हैं तो आप ये समझ जाए कि मेरा बच्चा जो है वो अब गलत लाइन चल चुका है। इसी तरह फ़ोन की वजह से ना एक्सीडेंट बहुत होते हैं, हादसात बहुत होते हैं कि भाई आदमी फ़ोन करते हुए जा रहा, रास्ते में जो है एक्सीडेंट हो गया, या फ़ोन की एयरफोन उसने लगाए हुए हैं, गाने खूब तेज़ चलाए हुए हैं, अब मालूम नहीं हो रहा, उसको पीछे से हॉर्न भी दे रहे हैं लेकिन हॉर्न का मालूम नहीं हो रहा, तो ये होता है आखिर में आकर के उसका एक्सीडेंट हो गया, मर गया, ख़त्म हो गया। अब मरने के बाद, मरे हुए आदमी से मरने के बाद उसके जो है लोक खोला जा रहा है, अगर लोक खुला तो ठीक है, अगर नहीं खुल रहा, अब ये यहाँ पर मरा हुआ है या एक्सीडेंट हो गया, हाथ पैर टूट गए, रोड पे है, अब उसका फ़ोन मौजूद है, लोग मौजूद हैं, लेकिन फ़ोन में इतना सख्त लोग है, उसके घर वालों को बताएं तो बताएं कैसे, उसके घर वालों को कैसा बताएं कि भाई आपका आदमी यहाँ पर। फिर अल्लाह तबारक व तआला जो है नज़र रहमत फरमाते हैं, करम फरमाते हैं, ये अल्लाह का फ़ज़ल है। फिर उन्हीं आदमियों में से जो वहाँ पर ठहरे हुए आदमी हैं, उन्हीं में से अल्लाह तबारक व तआला किसी के दिल को नरम करते हैं कि वो उस आदमी को ले जाकर जो है हॉस्पिटल में जो है एडमिट कराता है। वरना अगर कि अल्लाह ताला किसी के दिल को नरम ना करे तो ये छोड़ के चले जाएं, भाई फ़ोन कैसे करें, फ़ोन में इतना सख्त लोक लगा हुआ है, तो आदमी अपने फ़ोन में लोक लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, लोक काहे को लगाना, लोक अगर किसी ने इतना सख्त लगाए हुए हैं तो समझ जाए कि भाई दिल में काला है। अब लोक आपने इसलिए लगाए हुए हैं कि मेरी वह जो वाहियात काम हैं और जो मेरी वाहियात चीज़ें हैं, जो मेरी बदमाशी वाली चीज़ें हैं, वो बदमाशी वाली सारी चीज़ फ़ोन के अंदर मौजूद हैं। तो दुनिया में अगर मैं अपने दोस्त को नहीं दिखा सक रहा हूँ, दुनिया में अपनी वालदा को नहीं दिखा सक रहा हूँ, दुनिया में अपने भाई को नहीं दिखा सक रहा हूँ, तो कल क़यामत के दिन जब ये राज खुलेगा, एक दिन आएगा कि ये राज खुलेगा, कोई आदमी ना सोचे कि मेरा राज नहीं खुलेगा, राज खुलेगा, तो जब क़यामत के दिन हमारा ये राज खुलेगा तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने, तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को फरमाएंगे खुदूहु फ़गुल्लू, कि इसको जंजीरों में पकड़ कर जहन्नुम में डाल दो। तो उस वक्त उस दिन ला यासून अल्लाह मा अमरहुम मा यफ़अलून मा युमरून, कि उस दिन जो फरिश्ते हैं वो फरिश्ते रिश्वत नहीं लेते हैं, दुनिया की पुलिस को रिश्वत देकर छूट जाते हैं, वो फरिश्ते वो हैं कि कोई रिश्वत नहीं लेते, और वो फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की इताअत करते हैं और पकड़ कर जहन्नुम में डाल देंगे। तो पहले तो मामला ये था, पहले के आज भी मामला है और क़यामत तक मामला ये है कि हमारे नामा आमाल फरिश्ते लिख रहे हैं, लेकिन आज ये मामला है कि हमने अपने नामा आमाल खुद लिखे हुए हैं अपने फ़ोन में। अगर मैं कैसा हूँ मेरा फ़ोन देख ले आदमी, तो फ़ोन देखने के बाद मालूम हो जाता है कि आदमी कैसा है। पहले आदमी के पैसे गुम जाते तो उन्हें परेशान हो जाता था, अब आदमी के 1 लाख रुपये गुम गए तो इतना परेशान नहीं होता, अगर उसका 10,000 का फ़ोन गुम गया तो उसका दिल बाहर आ जाता है, फ़ोन गुम गया तो उसको मालूम है ना फ़ोन में कितनी वाहियात और कितनी बदमाशी वाली चीज़ें हैं। तो हम जिस तरह ये अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने हमारे ऐबों को छुपाया हुआ है, पहले ज़माने में कोई आदमी गुनाह करता था रात में तो सुबह उसके दरवाजे पर लिखा आता था, आज अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे ऐबों को छुपाया हुआ है। तो जिस तरह लोग हमें हमारे जाहिर से समझते हैं भाई ये आदमी बहुत अच्छा है, ये आदमी बहुत अच्छा है, तो हमारा बातिन भी इसी तरह रहे कि कल क़यामत के दिन में जो है अल्लाह तबारक व तआला के सामने लाजवाब ना हूँ। तो इसके नुकसान बहुत सारे हैं, लेकिन फ़ोन के फ़ायदे भी बहुत सारे हैं, फ़ायदे भी बहुत सारे हैं। क्या पहला फ़ायदा यह है कि पहले आदमी यहाँ कमा रहा है, अब उसके वालिद साहब कहीं दूर रहते, अब उन्हें बात करना है, वालिद साहब से कैसे बात करें, वालदा से कैसे बात करें, बीवी बच्चों से कैसा बात करें, अपने बेटों से ख़ानदान रिश्तेदारों से कैसे बात करें, तो पहले ख़त लिखता था, ख़त, अब आज ख़त लिखा है, फिर वहाँ डाक में डाला है, फिर जाते जाते ख़त को कई महीने लगते थे, फिर वहाँ से जवाब आता था तो कई महीने लगते थे, तो पहले ये हाल था। अब क्या है, अब आप सबको मालूम है यहाँ कुछ हुआ तो चंद सेकंड में मालूम हो जाता है वहाँ पर, भाई यहाँ पर क्या है, चंद सेकंड में आप फ़ोन करें और सबको मालूम हो गया। तो सबसे पहला जो है इसका फ़ायदा ये है कि ख़त की आपको ज़रूरत नहीं है, अब फ़ोन मिलाया ख़त डालने की ज़रूरत नहीं है, और चंद सेकंड में मालूम हो गया कि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ कहीं भी हमारे रिश्तेदार में किसी का इंतकाल हो गया, कोई बीमार है, कोई हादसा हो गया, तो 1 मिनट में फ़ोन करके मालूम हो जाता है भाई ऐसा वैसा हो गया है। अब दूसरा इसका फ़ायदा क्या है कि वालिद साहब,
जिस वाली साहब को देखने से अल्लाह ताला ने फरमाया कि वालिदैन को देखने से एक हज का सवाब मिलता है, तो अब वाली साहब का किसी को देखने का दिल कर रहा और ये आदमी सऊदी में है, वाली साहब हिंदुस्तान में, तो वीडियो कॉल करे, वाली साहब को देखा और हज का सवाब मिल गया, कितना आसान। लेकिन अब ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो वाली साहब को फ़ोन करने तैयार नहीं है। एक बुढ़े मियाँ बेचारे एक दुकान पर गए अपना फ़ोन लेकर और दुकान वाले से कहा कि मेरा ये फ़ोन देखें, आपने भी शायद सुना होगा, वीडियो देखी होंगी, तो दुकान वाले से कहा कि मेरा ये फ़ोन देखे, लगता है मेरा फ़ोन ख़राब हो गया है। दुकान वाले ने लिया सब कुछ, क्या कहा, आपका फ़ोन तो ठीक ठाक है, आपके फ़ोन में तो कोई कमी नहीं है, बिल्कुल ठीक ठाक है। उन्होंने कहा कि नहीं ये ख़राब है, अली साहब ने कहा ये ख़राब है। दुकान वाले ने कहा ख़राब नहीं है। अब दोनों की ज़िद हुई तो उन्होंने कहा कि बड़े मियाँ मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ, कसम खाता हूँ मैं अल्लाह की, आपका फ़ोन बिल्कुल ठीक है, देखो मैं फ़ोन मिला रहा हूँ। अब उन्होंने उनके फ़ोन पर फ़ोन मिलाया तो फ़ोन आ गया, तो उनके जो जुमले थे इतने दर्द भरे जुमले थे कि उन जुमलों को जब मैंने सुना तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा कि तुम यकीन नहीं कर रहे ये ख़राब ही है। तो अब दुकान वाले ने पूछा कि बाबा जान ये किस तरह ख़राब है, आप जो ख़राब बोल रहे हैं ना, हो सकता है किसी और तरह ख़राब हो। उन्होंने कहा कि इसलिए ख़राब है कि इस फ़ोन पर सबके फ़ोन आते हैं लेकिन मेरे बेटे का फ़ोन नहीं आता, इस फ़ोन पर सारे फ़ोन आते हैं मेरे बेटे का फ़ोन नहीं आता। तो हमारे वाले सब दूर है ना, उनको फ़ोन करें, वाले सब से मीठी मीठी बातें करें, वाले सब को हंसाएं, कहीं ऐसा ना हो क़यामत के दिन हमारी पकड़ हो जाए। तो उन्होंने कहा कि मेरा फ़ोन ख़राब है इसलिए कि इस पर सबके फ़ोन आते हैं लेकिन मेरे बेटे का फ़ोन नहीं आता। तो वो दुकान वाले भी रोने लगा और ये बाबा जान भी बेचारे दहाड़े मार मार कर रोने लगे। तो इसका एक फ़ायदा कितना बड़ा है कि आपके वालिद साहब जहाँ भी हैं फ़ोन पर बात कर कर बता सकते हैं कि मैं वालिद साहब कैसा हूँ, और वालिद साहब की वालदा की आप ज़ियारत भी कर सकते हैं, दीदार करें, आपको हज का सवाब मिल गया। और एक फ़ायदा क्या है कि आप रिश्तेदार, जिस रिश्तेदार से आपको बात करना है उस रिश्तेदार से आप फ़ोन से अचानक चंद सेकंड में बात कर सकते हैं। लेकिन अब रिश्तेदारों के पास भी फ़ोन नहीं कर रहे, कहीं बोले तो रिश्तेदार फ़ोन करे तो हमारे घर को आ जाता, कहीं मेहमान की अहमियत नहीं मालूम ना, मेहमान की फजीलत नहीं मालूम। तो रिश्तेदार आपके, आप रिश्तेदारों को राज़ी कर सकते हो। पहले ज़माना यह था रिश्तेदार बोलते थे आज हमारे पास आप आते नहीं हैं, कितने दिन हो गए हमारे पास आते नहीं हैं। अब आने जाने की ज़रूरत नहीं है, फ़ोन मिला है सारे रिश्तेदारों से बात हो गई। उसके बाद घर के अहवाल किसी को मालूम करना है, कोई आदमी बाहर है दुकान पर गया हुआ है, कारोबार पर गया हुआ है, तो उसको घर के अहवाल मालूम करने हैं तो फ़ौरन घर के अहवाल मालूम कर ले, बीवी कैसे हैं, बच्चे कैसे हैं, बीवी को क्या चाहिए, कौन सा सामान चाहिए, आज बच्चे को क्या चाहिए, तो फ़ोन करके मालूम कर ले। और आदमी दोस्ती कायम रख सकता है फ़ोन के ज़रिए से, बस दोस्तों से बात करें, लेकिन दोस्तों से बात करने का मतलब नहीं है घंटे घंटे बात करें, दोस्तों से बात करने बस दोस्ती कायम रखना है, भाई कैसे आप खेरे, तो बात ख़त्म, बस दो चार बात दोस्तों से। और इसी तरह कोई आपके रिश्तेदार बीमार हो गया तो उस बीमारी की खबर भी फ़ोन के ज़रिए से दे सकते हैं। अब उस बीमार के पास अब जाएंगे तो मरीज़ की आदत का इतना बड़ा सवाब है कि सुबह को जो आदमी बीमार के पास जाए शाम तक अल्लाह तबारक व तआला 70,000 फरिश्तों को लगा देते हैं, उसके लिए दुआएं मगफ़रत करते हैं, मगफ़रत की दुआ उसके लिए करते हैं। और अगर किसी का ख़ानदान में इंतकाल हो गया तो पहले ज़माने में भाई कैसा बताएं किसको कि इंतकाल हो गया, ख़त भिजाएंगे, ख़त जाएगा एक महीने के बाद, उन्हें आएगा कब। तो अब किसी का वफ़ात हो गई तो चंद सेकंड में फ़ोन किया, भाई फ़लाँ साहब का इंतकाल हो गया है, तो फ़लाँ सुबह में इंतकाल हुआ, इन्हें घंटे के बाद वहाँ पर मौजूद आ जाता है, कितना बड़ा फ़ायदा है। और अब जो अब हम यहाँ पर हैं, रमज़ान का महीना है, 30 रमज़ान हो गए या 29 रमज़ान हो गए, अब कल ईद है या नहीं है कैसा मालूम, अब हर जगह तो वो नहीं रहता ना चाँद देखने वाले, अब पहले ऐलान होता है दिल्ली से या हैदराबाद में ऐलान होता है, दक्कन से वहाँ से ऐलान होता है, बड़े लोग ऐलान करते हैं, अब अगर फ़ोन नहीं है तो कैसे ऐलान करें। तो अगर ईद है कल 29 रोज़े हो गए तो सबको जो है फ़ोन करके या फ़ोन पर नोटिस लिख के या उस पर इश्तिहार दे के बता देते हैं, भाई आज 29 रोज़े हो गए, कल ईद है, चांद नज़र आ गया, तो कितना बड़ा फ़ायदा है। इसी तरह किसी का हादसा हो गया, एक्सीडेंट हो गया, तो वो बता सकता है भाई मेरा एक्सीडेंट हो गया, या किसी और का हो गया तो वो बता सकता है। इसी तरह आदमी कारोबार के मामला करता है फ़ोन के ज़रिए से, नहीं कारोबार करना है फ़ोन के ज़रिए, सारे कारोबार हो रहे हैं, किसी को फ़ोन डालना है गूगल पे, फ़ोन पे सब कुछ है, वैसे भी कारोबार करना है, कितना सामान आना है, कितना आने का है, कितना आ गया, सारी मालूमात कर सकता है। इसी तरह शादी है किसी के घर में तो फ़ोन करके बता सकता है रिश्तेदारों को भी फ़लाँ तारीख को शादी है। इसी तरह ये सारे फ़ायदे हैं फ़ोन के जो मैंने आपको गिनाए हैं। तो इन्हीं फ़ायदों की वजह से फ़ोन अल्लाह तबारक व तआला ने चलाया है। अब इसके अलावा बहुत सारे नुकसान हैं, उन नुकसानों के वास्ते अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ोन नहीं चलाया, वो नुकसान है जो हमने अपने ऊपर खुद लाद लिए हैं। देखो फ़ोन की मिसाल जो है ना वो भैंस की तरह है, गाय की तरह है, समझ में आया, गाय की तरह है। एक आदमी ने गाय खरीदी, अब उसका दिल करे गोबर खाए, उसका दिल करे दूध निकाले, तो हर आदमी को मालूम है गाय भैंस अगर किसी ने ले ली है तो उसका दूध निकाल कर दूध ही पिएगा, गोबर को टच नहीं करेगा वो, कोई आदमी खाता गोबर को,
लेकिन अब लोग पैदा भी हो गए जो गाय का गोबर भी खा रहे हैं, तो ऐसे लोगों की अकल पर तो पर्दा पड़ा हुआ है। तो गाय आदमी ने ली, अब उसका दिल है कि वो उसमें से दूध पिए या गोबर खाए। तो फ़ोन की मिसाल भी इसी तरह है कि फ़ोन ले लिया आदमी ने, अब उसकी मर्ज़ी है कि वो फ़ोन को सही इस्तेमाल करता है गलत इस्तेमाल करता है। सही इस्तेमाल करेगा तो अल्लाह भी राज़ी होंगे और उसके नामा अमल में गुनाह भी नहीं लिखे जाएंगे। अगर वो गलत इस्तेमाल करता है तो फिर उसकी आखरत अपनी खुद अपनी आखरत को ख़राब कर रहा है। अब अगर किसी का फ़ोन आया तो फ़ोन आने पर सबसे पहले आदमी सलाम से, हुज़ूर ने फरमाया अस्सलामु क़ब्लल कलाम, के आदमी जब इब्तिदा करे अपने हर कलाम की इब्तिदा करे तो पहले सलाम करे बाद में कलाम करे। जाबिर रज़ियल्लाहु तआला फरमाया कि हुज़ूर ने हमें फरमाया अस्सलामु क़ब्लल कलाम कि आदमी पहले सलाम करे, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, कि फिर कोई बात करे। तो अगर किसी का फ़ोन आया तो पहले सलाम करे, उसमें क्या फ़ायदा है। अब कोई आदमी सोचते हैं भाई हेलो हेलो भाई मर्ज़ी है आपकी, हेलो बोलने में कोई ऐसा वो नहीं है कोई पहाड़ टूट जाएगा या आदमी जहन्नुमी बन गया है, वो तो अपनी मर्ज़ी है। लेकिन इस्लाम ये कहता है कि आदमी किसी को फ़ोन करे, किसी का फ़ोन आए तो फ़ोन उठाते ही या फ़ोन करने वाला है सलाम करे। क्यों? क्योंकि अगर कोई आदमी एक मरतबा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु करता है उसको 30 नेकियां मिलती हैं, तो उसको 30 नेकियां भी मिल गई, मालूम भी नहीं हुआ और सुन्नत पर अमल भी हो गया। और आदमी एक सुन्नत पर अमल करता है तो उसको 100 शहीदों का सवाब मिलता है। तो यहाँ एक शहीद का सवाब मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, एक सुन्नत को ज़िंदा किया तो 100 शहीदों का सवाब मिल गया। तो आदमी अगर किसी के पास फ़ोन कर रहा है या फ़ोन आ रहा है तो सबसे पहले सलाम करे, उसको 30 नेकियां भी मिल गई, सुन्नत पर अमल भी हो गया। इस ज़माने में हमारे नौजवान जो है ना वो फ़ोनों के अंदर बुरी तरह फंस चुके हैं। अब ना हर गुनाह की इब्तिदा फ़ोन से होती है, पहले अगर कोई आदमी अपने गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहा है तो उसको बड़ी तकलीफ़ें उठानी पड़ती थी। अब जो 50 साल से ऊपर होना है उनको मालूम है कि उनको कितनी तकलीफ़ उठानी पड़ती थी, लेकिन अब तकलीफ़ उठाने की ज़रूरत नहीं है। अभी ना फ़ोन करता है गर्लफ्रेंड को, बोल देता है कहाँ मिलने का है, ख़त्म। तो फ़ोन इसलिए नहीं है। तो अब हर गुनाह की इब्तिदा, ज़िना की इब्तिदा फ़ोन से है, चोरी की इब्तिदा फ़ोन से है। चार चोर चोरी करने जा रहे हैं, अब वो चारों अलग अलग जगह के हैं लेकिन उनको कहाँ चोरी करना है तो फ़ोन पर एक दूसरे को बताएंगे, आज फलां जगह चोरी करना है, आज फलां जगह दुकान को लूटना है, आज फलां जगह जो है बुरा काम करना है। तो हर गुनाह की इब्तिदा आजकल फ़ोन से है। हर गुनाह, कोई भी गुनाह देख लें आप, कि हर गुनाह की इब्तिदा, पहले ज़माने में बड़ा मुश्किल था, कोई आदमी चोरी करता है बहुत सारे काम करता तो बड़ा मुश्किल था आपस में, लेकिन अब बड़ा आसान हो गया है कि हर गुनाह की इब्तिदा है वो, और गुनाह आसान भी हो गया है। इब्तिदा तो है ही लेकिन गुनाह आसान भी हो गया है। कैसे? फ़ोन के ज़रिए से। एक आदमी अपने घर में बैठा हुआ है, अब वो अगर क्या देखना चाहता है तो हर चीज़ अपने घर में बैठकर देख सकता है। हर मनाजिर दुनिया की, कहाँ क्या कौन सी कंट्री में क्या हो रहा है और दुनिया की कितनी वाहियात चीज़ें हैं वो अपने घर के रूम में बैठकर आसानी से देख सकता है। इतना आसान हो गया गुनाह करना। और आजकल तो जो है ना हमारे बच्चे देखो, छोटे छोटे बच्चों के हाथ में फ़ोन है। छोटे छोटे बच्चा पैदा हुआ नहीं, अंडे से बाहर निकला नहीं, लेकिन उसको फ़ोन होने का है। कई बोले तो देखो बच्चे को ना, आजकल बहुत सारे लोगों की शिकायत है हमारा बच्चा फ़ोन देखता है, मानता नहीं। देखो बच्चे को फ़ोन दिखाने में और बच्चों को फ़ोन की आदत लगाने में माँ बाप का हाथ है, असली तो माँ का हाथ है। माँ क्या करती है, माँ को आज सीरियल देखने का है और बच्चा रो रहा सता रहा, तो माँ क्या करती है उसको फ़ोन दे देती, तो ज़रा गेम खेल ले कुछ तो भी। अब बच्चा देखता रहता है, जब तक इसका सीरियल ख़त्म नहीं होता बच्चा फ़ोन में रहता है। अब जब इसका फ़ोन सीरियल ख़त्म हो जाता है, बच्चे से, बच्चे को आदत हो गई ना, अब बच्चे से अगर फ़ोन मांगा तो बच्चा फ़ोन नहीं देता, बच्चे को आदत हो गई। तो बच्चे को, बच्चे के सामने वजह यह है, एक तो माँ अपनी जान छुड़ाने के लिए बच्चे को फ़ोन दे रही है, भाई मेरी जान छुड़ जाए, मेरे को जो है सीरियल देखना है। और वालिद साहब भी अपनी जान छुड़ाने के लिए, कि वालिद साहब को कोई मूवी देखने घर में आया, तो जब तक वो देखता रहता है, जब तक छोटा बच्चा, दूध पीने वाला बच्चा भी जो है वो फ़ोन देख रहा है। फ़ोन के कितने नुकसान हैं। अगर फ़ोन से अपने बच्चे को बचाना है तो पहले आदमी खुद अपना, अपने आप पर कंट्रोल करे। या तो आप आदमी घर में ना एक वक्त मुकर्रर कर ले, जब तक मेरा बच्चा सो रहा है मुझको फ़ोन देखना है, या अपने बच्चों के सामने वाहियात चीज़ें नहीं देखनी है। अगर हम अपने बच्चों के सामने वाहियात चीज़ें देखेंगे तो उसका दिल करेगा ये देखने को। अब आप कोई भी, आप, अब मैं सबको बोल रहा हूँ, कोई भी अपने बच्चों के सामने आप फ़ोन देखे, आपका बच्चा वो बयान देखे फ़ोन में बयान, तो आपका बच्चा मांगेगा नहीं, क्योंकि उसको बयान से दिलचस्पी नहीं है। छोटे बच्चों को क्या मालूम, आप कुरान सुने तो छोटे बच्चों को, आप नात सुने छोटे बच्चों को, नात से, कुरान से, बयान से कोई दिलचस्पी नहीं है। आप दिन भर बयान देखे, दिन भर कुरान सुने, आपका बच्चा कभी फ़ोन मांगेगा नहीं। जब आप इसके अलावा दूसरी चीज़ें देखेंगे, आप दूसरी वीडियोज़ देखेंगे हर वीडियोज़, तो आपका बच्चे को जो है ना उसमें अट्रैक्ट होगा, उसकी तरफ खींचेगा, तो भी फिर फ़ोन मांगेगा। जब भी बच्चा फ़ोन मांगेगा तो आज हमारे बच्चे जो है ना सुबह 8 बजे उठ रहे हैं, जब भी उठ रहे हैं स्कूल को जा रहे हैं, स्कूल को जाने के बाद सुबह 8 बजे से शाम तक 5 बजे तक स्कूल में है, उसके बाद भी उसके जहन में वो बात नहीं फिट हो रही, और फिर उसको अलग से ट्यूशन भी पढ़ाना पड़ता है,
अब जो पुराने ज़माने के लोग हैं उनसे पूछ को देखो, ट्यूशन भी कोई चीज़ होती थी उनके ज़माने में? कोई भी ट्यूशन नहीं पढ़ते थे, बिना ट्यूशन के लोगों की गवर्नमेंट जॉब है। आजकल ट्यूशन पढ़ के भी गवर्नमेंट जॉब नहीं लग रही, कहीं बोले तो इसका पूरा जहन जो है वो फ़ोन में है, फ़ोन की वजह से इसका दिमाग ख़राब हो चुका है, और इसका पूरा जहन जो है, जहन कमज़ोर होने की अलामत फ़ोन, बच्चे नाफरमान होने की अलामत फ़ोन, और बच्चा जो है वालिदैन का इतना मुखालिफ हो गया है कि वालिदैन उसको दुश्मन नज़र आ रहे हैं, इसकी वजह फ़ोन है, क्योंकि वो फ़ोन का इतना आदी हो चुका है, मोबाइल का इतना आदी हो चुका है, अगर उसको मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो वो एक मरतबा ये सोचता है कि मैं वालिद साहब पर हाथ उठा दूँ, मैं वालिद साहब को कत्ल कर दूँ, वालिद साहब से मुकाबला करने तैयार है फ़ोन के वास्ते। अगर बच्चों को फ़ोन छुड़ाना है, अब हर आदमी की शिकायत हमारा बच्चा देखता है, तो उसकी बस एक ही वजह है, उसका रास्ता एक ही है कि पहले माँ बाप खुद पर कंट्रोल करें। वालिदा जो है ना, शोहर के जाने के बाद आजकल तो औरत इंतज़ार करती है कब घर से शोहर जाए, और मैं फ़लाँ एपिसोड देखूं, फ़लाँ सीरियल देखूं, और फ़लाँ चीज़ देखूं, फ़लाँ फ़ोन में ये देखूं वो देखूं। पहले ऐसा नहीं था, पहले शोहर अगर कमाने जाता था घर से तो औरत मुसल्ला बिछा कर, जा नमाज बिछा कर दुआएं करती थी, नमाज पढ़ती थी, कुरान पढ़ती थी, तस्बीहात करती थी। आजकल हमारी औरतों का बहाना ये है कि टाइम नहीं कट रहा, मैं बोर हो जाती हूँ घर में। भाई आप कैसे बोर हो जाते हैं, आपके पास कुरान है, कुरान को पढ़ें, आपके पास तस्बीहात है, आप तस्बीहात पढ़ें, आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप सलातुल तस्बीह की नमाज़ पढ़ें। सलातुल तस्बीह की नमाज़ शुरू करके देखें, एक घंटे से पहले ख़त्म नहीं होती, तो आपको दो दिन में मालूम हो जाएगा कितने सारे सवाब हैं। तो आज हमारी औरतें बहाना लगा रही कि मेरा टाइम नहीं कट रहा, मैं बोर हो जा रही हूँ, मैं परेशान हो जा रही हूँ। तो अगर हमारे बच्चों को अगर फ़ोन छुड़ाना है, उनकी फ़ोन की आदत ख़त्म करनी है, तो वालिदैन पहले खुद फ़ोन को, ताकि बच्चों को मालूम हो कि मेरे घर में कोई ऐसा फ़ोन नहीं देखता। अब अगर वालिदैन ही वाहिया चीज़ें देखेंगे तो वालिद साहब बच्चों को मना नहीं कर सकते तू ये मत देख, क्योंकि बच्चा खुद बोल देगा भाई आप भी देखते ना, मैं देखा तो क्या हुआ। खुद नहीं देखेगा तो खुद बोलेगा भाई मैं कभी ऐसी चीज़ नहीं देखता हूँ, तुम्हें भी नहीं देखना है। और आज हमारे बच्चे पढ़ाई में फ़ेल हो रहे हैं, पढ़ाई में नाकाम हो रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं, कितना रात दिन पढ़ पढ़ के भी जो है उनका जहन वो जहन नहीं है। पहले ज़माने में आदमी थोड़ा पढ़ता था, ज़्यादा लिखता था, अब दिन भर लिखता है, दिन भर पढ़ता है, लेकिन उसके कोई पल्ले नहीं पड़ता क्या लिखा क्या लिखा। इतनी मोटी मोटी बुक भर गई कॉलेजों में, स्कूलों में लिख लिख के, उसमें लिखा क्या उसको नहीं मालूम, कई बार तो उसका जहन कमज़ोर हो गया। तो जहन कमज़ोर होने की वजह भी यही है फ़ोन। और छोटे छोटे बच्चों को चश्मा लग रहे हैं, आँखें बिनाई कमज़ोर हो रही हैं। अब कल क़यामत के दिन, आज अगर किसी बच्चे ने, किसी बड़े ने, किसी ने भी फ़ोन देकर अपनी बिनाई को ख़त्म कर दिया, और कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला पूछेंगे भाई तेरी बिनाई कैसे ख़त्म हुई, तो कैसा जवाब देंगे? या अल्लाह मेरी बिनाई जो है फिल्में देख देख के ख़त्म हो गई, गाने देख देख के ख़त्म हो गई, वाहियात चीज़ें देख देख के ख़त्म हो गई, तो किस तरह ये जवाब दे सकता है? तो आज हमारे छोटे बच्चों को चश्मे लग रहे हैं। और जो है दूसरी वजह है कि हम अपने बच्चों को वक्त भी नहीं दे रहे ना। आप अपने घर में छोटे बच्चों के लिए एक वक्त रखें, भाई ये इतनी देर तक मैं अपने बच्चों के साथ खेलूंगा। आज हम बच्चों के साथ नहीं खेल रहे हैं, बच्चों के साथ नहीं खेलने की वजह से बच्चे बोर हो रहे हैं हमारे घर में। कई बार तो इन पहले ही, अब जब हम घर में आते हैं तो इतना गुस्से में और ऐसे आते हैं कि बच्चा पहले देख कर डर जाता है, वो कांप जाता है कि मेरा वालिद साहब आ गया, उसको मारना दे। तो वालिद साहब जब घर में जाए खुश मिजाजी से जाए कि बच्चे देख कर खुश हो जाए, बच्चे को खिलाए। जब बच्चों को वक्त देंगे, बच्चों को खिलाएंगे, तो बच्चे कभी भी फ़ोन के आदि नहीं होंगे। जब हम वक्त नहीं देंगे बच्चों को तो बच्चे फ़ोन के आदि होंगे। क्यों? फ़ोन के आदि इसलिए होंगे कि वो बोर हो रहे हैं घर में। अब बोर जब बच्चा हो जाएगा तो क्या करेगा? वो फ़ोन देखेगा। इसी तरह बच्चों के जज्बात ख़त्म हो रहे हैं, बच्चों के अंदर से जज्बात। अब मैंने पहले ही बताया था ना, पहले क्या होता था, पहले ये होता था भाई फलां आदमी ने अपनी जोरू को मारा, अब ऐसा नहीं होता। अब क्या होता, जोरू उस आदमी को मारी, कई बोले तो उसके जज्बात ख़त्म हो गए ना, उसकी वो बात नहीं है, उसके जज्बात, उसके नफ्सानी ख्वाहिशात वो ख़त्म हो गई, उल्टा इन्हें जो है जोरू पे मार खा रहा है। पहले बच्चों को जो है ना शाम को पकड़ के लाते थे और बोलते थे भाई तू कहाँ था सारे दिन, इसको मारो, इन्हें बार बार चला जाता। अब ऐसा नहीं है, अब बच्चा घर में उसको धक्का मार मार के बाहर निकालते हैं, बाहर खेल, बाहर जा, बाहर खेलने जाता हूँ, पूरे दिन घर में घुस के फ़ोन देखता है। तो जब तक बच्चा बाहर नहीं खेलेगा, मिट्टी से नहीं खेलेगा, बाहर नहीं जाएगा, तो उसके अंदर जो जज्बात होने चाहिए और जो उसकी जो कुव्वत हासिल होनी चाहिए वो हासिल नहीं होगी। तो इसलिए बच्चों को बाहर भेजाएं, दोस्त बच्चों से बोले भाई दोस्ती कर, वाहियात बच्चों से नहीं, नेक बच्चों से दोस्ती कर, दोस्तों के साथ खेल, बाहर जा और बाहर देख हो रहा है क्या। आजकल तो ऐसे ऐसे भी लोग हैं कि जिनको 6-6 महीने तक जिन्होंने कभी सूरज को तुले हुए हुए नहीं देखा। कई बार तो रात में 12-1 बजे तक फ़ोन देखा, सुबह में 8-9 बजे उठता है, कभी इसने 6-6 महीने तक साल हो गए कभी ये नहीं देखा कि सूरज कब तुलू होता है। वरना आप किसी मुसलमान से पूछ के देखें भाई सूरज कब तुलू होता है, वरना हमारे यहाँ तो हर मुसलमान को ये मालूम होना चाहिए इस्लाम में सूरज कब तुलू होता है। क्योंकि कई बोले तो सूरज तुलू हो गया, अब सूरज तुलू होने के बाद, सूरज अगर तुलू हो गया तो नमाज का वक्त ख़त्म हो जाता है। अब जो मुसलमान रोज़ाना नमाज़ पढ़ता है तो उसको मालूम होगा कि मुझे नमाज़ कब तक पढ़ना है।
अब जिसको ये इसने मालूम सूरज तुलू कब हो रहा, तो उसका तो दिल करेगा वो तो जब चाहे जब नमाज़ पढ़ लेगा। तो कितने हमारे नौजवान ऐसे हैं कि छः छः महीने साल साल गुजर गए, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में छः छः महीने तक सूरज को तुलू होते हुए नहीं देखा। इसी तरह आज हमारे बच्चे जो बेहया हो रहे हैं, नाफरमान हो रहे हैं, बदतमीज़ हो रहे हैं, बदअखलाक हो रहे हैं, बेअदब हो रहे हैं, ये सब फ़ोन की वजह है। आप फ़ोन में क्या दिखा रहे हैं? फ़ोन में इस हद तक दिखा रहे हैं कि वालिद साहब को जो है किस तरह वालिद साहब को टॉर्चर करना है, वालिद साहब से किस तरह पैसे उगलवाना है, वालिद साहब से किस तरह छुट्टियाँ लेनी है, वालिद साहब से किस तरह जान छुड़ानी है, ये सारी चीज़ सारी बेहयाई जो है फ़ोन में मौजूद है। हमारा बच्चा बेअदब बदअखलाक, और आज हमारे बच्चों को ये नहीं मालूम कि वालिद साहब के सामने किस तरह बोलना चाहिए, बड़े के सामने किस तरह बोलना चाहिए, कुछ भी नहीं मालूम। ये सब जो वजूहत है ना, ये सारी वजूहत फ़ोन से निकल कर आई हैं। फ़ोन अगर नहीं देखेगा हमारा बच्चा, या हम खुद भी फ़ोन नहीं देखेंगे, तो हो सकता है कि हमारा बच्चा बेहया ना बने, बाहया बन जाए, हमारी कुछ तो इज्जत करे, कुछ तो अदब करे। तो हम ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा फ़ोन ना देखे, तो सबसे पहली बात यह है कि खुद फ़ोन ना देखें। खुद फ़ोन देखेंगे तो बच्चा भी फ़ोन देखेगा। इसी तरह देखो, नौजवानों के लिए, नौजवान चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, शादी से पहले ये फ़ोन एक मीठा जहर है, मीठा जहर। कहीं बोले तो ये मीठा जहर, ये आदत हो गई ना, इतना आदि हो गया। मैं कहता हूँ अगर कोई मुसलमान ये सोचे, कोई भी आदमी हो ये सोचे कि भाई मुझे फ़ोन की आदत नहीं हुई, तो 24 घंटे फ़ोन से दूर रहकर दिखाए। इस ज़माने में कोई आदमी 24 घंटे तक फ़ोन से दूर नहीं रह सकता। हर वक्त कुछ भी नहीं आया फ़ोन में, कुछ है ही नहीं, फिर भी बार बार फ़ोन को देखता है, फिर बार बार यानी हर दस मिनट में फ़ोन को आदमी टच करता है। कई बार तो फ़ोन की तरफ उसका जो है ना इतना मैलान हो गया, फ़ोन से बहुत मोहब्बत हो गई। तो जो आदमी ये सोचता है कि मैं आदि नहीं हुआ, 24 घंटे के वास्ते फ़ोन को छोड़कर देखा, उसको मालूम हो जाएगा कुछ भी नहीं। अब बहुत सारे लोग तो ऐसे सलाम फिरा, और सलाम फिरने के बाद यूँ आलती पालती मार के पीछे बैठ के उन्हें फ़ोन निकाल के फ़ोन देखता, किसी का फ़ोन आया नहीं, ऐसा फ़ोन देखता है जैसे नमाज तो हो गई, अब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जिब्राइल सलातुस्सलाम के ज़रिए से कोई वही आई है, भाई तेरे को नबी बना दिया गया है, या अगली नमाज से तू नमाज़ पढ़ाएगा, ये तेरी बख्शिश हो गई है। नमाज के बाद फ़ोन ना करे। मौलाना मुफ्ती अहमद खानपुरी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मुसलमान को तो मस्जिद में फ़ोन ले जाने ही नहीं चाहिए, मुसलमान तो मस्जिद में फ़ोन ले जाने से बचे, फ़ोन बिल्कुल हरगिज़ मस्जिद में जो है फ़ोन ना ले जाए। अब फ़ोन अगर कोई आदमी मस्जिद में फ़ोन ले कर चलो आ भी गया, भाई आ जाते हैं, अब अगर पहली बात तो आदमी ये सोचता नहीं है कि मेरा फ़ोन बजे, कोई भी नहीं सोचता मेरा फ़ोन बजे, लेकिन अगर मुश्किल से फ़ोन बज भी गया किसी का फ़ोन, अब इन्हें पहली रकात पढ़ रहा है और पहली रकात में इसका फ़ोन बज गया, अब इसकी तीसरी रकातों में दिल में एक कुड़न पैदा हो जाती है, डर पैदा हो जाता है कि मेरे सलाम फिरने के बाद सब लोग मेरे को देखेंगे, मेरी तरफ आँख निकालेंगे, भाई बज गया। हर आदमी की तमन्ना ये होती है कि मैं मस्जिद में जब आऊँ तो अपना नमाज ऑफ करके, अपना फ़ोन जो है ऑफ़ करके आऊँ, लेकिन बहुत बाज़ मरतबा याद नहीं रहता है। तो सबसे पहले तो यह हो कि जब आदमी मस्जिद में आए तो अपने फ़ोन को ऑफ़ करके आए। अगर किसी का फ़ोन गलती से बज भी गया तो उसकी तरफ आँखें निकालने की ज़रूरत नहीं है, उसको डराने की ज़रूरत नहीं है, वरना उसका पहली रकात में फ़ोन बजा है उसकी तीनों रकात भी ख़त्म हो गई, कहीं को डर डर में, अब उसका डर जो है ना वो सारा लोगों का अल्लाह की तरफ से कोई डर नहीं है। तो सबसे पहले जब आए नमाज मस्जिद में तो अपने फ़ोन को ऑफ़ कर आए। अब अगर कोई आदमी फ़ोन को ऑफ़ करना भूल गया और फ़ोन जो है उसकी जेब में रखा हुआ है, तो अब अगर फ़ोन आ गया तो क्या करे? अगर फ़ोन जेब में है, आप ये मसला अच्छी तरह समझ लें, मैंने अपनी आंखों से देखा है बहुत सारे लोगों को, अगर आपकी जेब में फ़ोन है और फ़ोन बज गया और आपने फ़ोन यूँ निकाल कर ऑफ़ किया है, देखा नहीं निकाल कर भी ऑफ़ किया है, तो आपकी नमाज़ ख़त्म हो गई, नमाज़ फासिद हो गई आपकी, आपकी नमाज़ टूट गई, आप फिर से नमाज़ पढ़ें, वही नीयत को तोड़ दें, फिर से नमाज़ पढ़ें, आपकी नमाज़ ख़त्म। अगर फ़ोन आ रहा है तो आप वहीं पर उसको बंद करें, वहीं पर उसको बंद करें और उसको निकालें ना। इसी तरह कोई आदमी सामने फ़ोन रखा हुआ है, पहली बात तो सामने फ़ोन रखना नहीं चाहिए। उमर रज़ी अल्लाह तआला नमाज़ पढ़ा रहे थे तो साहबा पीछे नमाज़ पढ़ रहे थे, तो एक आदमी भाग कर आए, उनके पास एक थैला था, सामान था, तो उन्होंने वो सामान अपने आगे रखा और नमाज़ पढ़ी। तो नमाज़ ख़त्म होने के बाद उमर रज़ी अल्लाह तआला उसको देखा, उसको बुलाकर उसको 40 कोड़े लगवाए कि नमाज़ों को ख़राब करता है, नमाज़ों में खलल डालता है, नमाज़ों को ख़राब करता है, नमाज़ों में खलल डालता है। हालांकि ये तो कोई बड़ी बात नहीं है ना, उसने अपने सामान रखा है, थैला रखा है, तो थैला रखने की वजह से इसी हुजूर उमर रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने उसको 40 कोड़े लगाए, क्योंकि थैला आगे रखने की वजह से लोगों की नज़र जाती है, भाई क्या रखा हुआ इसने आगे। जब लोगों की नमाज में खलल आया, लोगों की नमाज ख़राब हुई, तो उमर रज़ी अल्लाह तआला उसको 40 कोड़े लगाए। यहाँ अगर किसी के पास आईफोन है, आईफोन वो तो खुश है, फिर वो तो अपने जब नमाज उसकी होती नहीं जब तक वो आगे फ़ोन नहीं रखता है। अगर उन्हें कोई महंगा फ़ोन ले लिया, तो आईफोन तो पुराने ज़माने की बात है, अब फ़ोन आईफोन से भी महंगा आ रहा है। सैमसंग का फ़ोन एक मैं कल ही देख रहा, 3 लाख का फ़ोन है, बोले ये क्या है, आईफोन का भी बाप है, तो इतने महंगे आ रहे। अब अगर किसी ने आईफोन या कोई भी फ़ोन ले लिया महंगा हुआ, तो उन्हें दिखाने के वास्ते अगर आगे रख रहा है, तो ये तकब्बुर की अलामत है, और तकब्बुर करना मुनाफिक की अलामत है। वला यज़कुरूनल्लाह इल्ला क़लीला, अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ये लोग इबादत कम करते हैं, तकब्बुर ज़्यादा करते हैं,
इबादत नहीं करते और ये मुनाफिक है। अगर किसी आदमी ने फ़ोन सामने इसलिए रखा है कि ताकि मेरे फ़ोन को लोग देखें कि इसके पास तो बहुत बड़ा फ़ोन है, आलीशान फ़ोन है, और तो ये तो जो है लोगों को जलील कर रहा है, तो लोगों को जलील कर रहा है जो आदमी अल्लाह के बंदों को जलील कर रहा है, और ये पूरी दुनिया अल्लाह का कुनबा है, अल्लाह की मखलूक है। अब जो आदमी हमारे कुनबे के आदमी को कोई मारे, भाई हमारे कुनबे का कोई आदमी, हमारा अपना रिश्तेदार कोई आदमी है, उसको कोई मारे तो हम लोग देख सकते क्या? तो इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की ये पूरी दुनिया मखलूक है। अब हम अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे को किसी को जलील करने के लिए, उसको रुस्वा करने के लिए फ़ोन को आगे रख रहे हैं और आगे रख कर नमाज़ पढ़ रहे हैं, देखो मेरे पास कितना महंगा फ़ोन है, सब देखो। अब जितनी जितनी लोगों की नमाज़ों में खलल आएगा, जितने लोगों की नमाज़ें ख़राब होगी, उन सब का गुनाह इसके नामाए अमल में लिखा जाएगा। तो मुफ्ती अहमद खानपुरी ने फरमाया कि सबसे पहले आदमी आगे फ़ोन रख कर नमाज़ ना पढ़े। अगर उसके दिल में तकब्बुर नहीं है, खाली वैसे रख रहा है, तो कोई बात नहीं है, रख सकता है, रखने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एतराज़ इस बात से बचे, आदमी इस बात से बचे, एहतियात करे कि वो अपने जेब में ही फ़ोन रख के सामने ना रखे। अगर सामने रख दिया और फ़ोन आ गया, तो अब उसको, अब वो ठहर के है या रुकू में है, कहीं भी है, तो नीचे झुककर आप उसको ऑफ नहीं कर सकते। नीचे झुककर अगर ऑफ़ किया है तो आपकी नमाज़ ख़त्म, आपकी नमाज़ ख़त्म। बस आप एक इसी तरह ऑफ़ कर सकते हैं कि आप अगर जेब में है तो जेब में फ़ोन आया तो वहीं से वहीं ऑफ़ करें। अगर आपने निकाल के यूँ जेब में किया, अब यहीं की बात है, इस मस्जिद के नहीं, ये करीब मस्जिद है, वो बात वहाँ की बात है। तो एक साहब मेरे को बता रहे थे, एक आदमी नमाज़ पढ़ रहे, पूरी सफ़ लगी हुई है, पूरी सफ़, एक आदमी को फ़ोन आया, उन्हें जेब में से निकाला, हाँ मैं अभी नमाज़ पढ़ रहा हूँ भाई, फ़ोन रख दिया। ये क्या है भाई, ये कौन सी नमाज़ है? एक आदमी को तो मैंने अपनी आँखों से देखा है, अल्लाह बच्चा मैं गीबत नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि आप नसीहत हासिल करें। इसलिए तो नमाज़ पढ़ रहे थे वहाँ कोने में, और उनका फ़ोन आया, जब फ़ोन आया, फ़ोन उठाते उठा, बात करते करते बाहर चले गए नमाज़ में। यानी नमाज़ कैसा तोड़ सकते आप? नमाज़ के तोड़ने की भी कुछ वजह है, कभी मौका आए इंशाल्लाह मैं बताऊँगा। तो फ़ोन आया नमाज़ में, नमाज़ पढ़ रहे हैं, बात करते करते नमाज़ तोड़ के बाहर चले गए। ये कैसी नमाज़ है? ऐसी नमाज़ों की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। नमाज थी वो थी कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत रज़ी अल्लाह तआला नमाज़ पढ़ रहे हैं और पैर में तीर लग गया, उनको पूछने वालों मेरे पैर में तीर लग गया है, निकाल रहे हैं नमाज के बाद तो दर्द हो रहा। तो अब हकीम जो थे उस वक्त के, तबीब जो थे, उन्होंने कहा कि आपको एक दवा पिलाते हैं, वो दवा पी लो आप, नशा है नशा, यानी नशे की दवाई, कोई शराब ऐसा पिलाते हैं कि आप वो पी लो, आपके तीर निकालेंगे तो मालूम नहीं होगा। तो कहा कि ये नहीं हो सकता, इस्लाम और नशा दोनों एक जगह जमा नहीं हो सकते। तो क्या करें, निकाल रहे हैं तो दर्द हो रहा। उन्होंने कहा कि मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ, दो रकात नमाज़ पढ़ रहा हूँ। तो उन्होंने रकात की नमाज़ की नीयत बांध ली। जब उन्होंने नमाज़ बांध ली तो उन्होंने तीर बैठ के नमाज़ पढ़ रहे थे पैर यूँ करके, अब नीयत बांध ली नमाज़ के सलाम फेरा, सलाम फेरने के बाद उन्होंने पूछा भाई तीर निकल गया क्या? उन्होंने कहा कि तीर तो पहली रकात में निकाल लिया था। यानी नमाज इस तरह पढ़ रहे हैं कि तीर निकल रहा, नमाज से पहले तीर को हिला रहे हैं तो दर्द हो रहा। नमाज़ की नीयत बांधी तो नमाज सलाम फिरने के बाद अली रज़ी अल्लाह तआला सहाबा को पूछे तीर निकाल लिया क्या? उन्होंने फरमाया कि तीर तो पहली रकात में निकाल लिया था हमने। ये है नमाज, ये कैसी नमाज है भाई? नमाज के दरमियान फ़ोन आ गया और इसका फ़ोन पे ध्यान है, किसका फ़ोन आ गया। और बाज़ लोग नमाज ख़त्म होते पहले फ़ोन को देख रहे हैं, भाई इतने मस्जिद में आप इतने फ़ोन बिल्कुल मत देखो। मैंने अपनी आँखों से देखा है, मैं कसम खा रहा हूँ, अल्लाह बचाए अल्लाह बचाए। लोग यहाँ कोने में देख, वहाँ कोने में बैठकर यहाँ बयान कर रहे हैं हम, उन्हें कोने में बैठकर जो है उन्हें सोचा आज तो मैं जल्दी आ गया, ज़रा 5 मिनट है मैं अपनी व्हाट्सअप की वीडियो खोल लेता हूँ, ज़रा क्या क्या है ज़रा खोल लेता हूँ। और मैंने अपनी आंखों से देखा है, यहाँ जलसा था 15 तारीख को, पीएम मुजम्मिल साहब बयान कर रहे थे, देखो मैंने अपनी आंखों से देखा है कि अपने एक आदमी, एक लड़का नौजवान, मैंने उसको समझाया फिर बाद में कि एक नौजवान जलसे में पीएम मुजम्मिल साहब बयान कर रहे हैं, इन्हें मेरे पास पीछे बैठा हुआ है, बहुत देर से यूँ कर रहा था। तो मैंने देखा भाई ये क्या है, यहाँ बयान हो रहा ना, सब मौलाना को देख रहे इन्हें क्या कर रहा है। तो मैंने जब गौर किया तो इतना वो बिल्कुल खो गया था, वो गुम हो गया था, उसको मालूम ही नहीं क्या करना है उसको। तो उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा था, अल्लाह बचाए ऐसे लोग, मेरे पास बैठा है। मैंने उसको समझाया यार शर्म कर कुछ, तो कहाँ आया हुआ है ये मौलाना की बद्दुआ तेरे को लग गई तो ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते। तो हमारे नौजवान जो नाकामी के राह पर चल चुके हैं उसकी वजह ये है कि फ़ोन का गलत इस्तेमाल, फ़ोन का फिर बिल्कुल भी गलत इस्तेमाल ना करें। आज हर गुनाह की जड़ फ़ोन है, हर गुनाह की इब्तिदा फ़ोन, हर गुनाह की जड़ फ़ोन, और हर गुनाह जो आसान हुआ है फ़ोन से आसान हुआ है। क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला पूछेंगे वकीफ़ूहुम इन्नहुम मसूलून, ये लोग जो हैं इनको रोक लिया जाए, इनको रोक लिया जाए। अब इनसे पूछा जाए कि ये जहन्नुम में क्यों जा रहे हैं, इनसे पूछा जाए तो वो खुद फरमाएंगे या अल्लाह हमने दुनिया में नाफरमानी बहुत की थी। तो उसमें से एक आदमी वो भी होगा, एक आदमी नहीं पूरी जमात होगी, पूरी जमात होगी जो ये बोलेगी कि हमने फ़ोन का इस्तेमाल गलत किया है, तो फ़ोन के गलत इस्तेमाल करने की वजह से हम जहन्नुम में जा रहे हैं। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला हुक्म फरमाएंगे फरिश्ते को, तो उस वक्त फरिश्तों की मार से हमें कौन बचाएगा? तो फ़ोन का बिल्कुल सही इस्तेमाल करें। वक़ालू लि जुलूदिहिम लिमा शहीदतुम अलैना, कल क़यामत के दिन जिन जगह पर हमने गुनाह किया है वो जगह,
वो मकान, वो घर, वो दरो दीवार, और वो हमारे आजा तमाम के तमाम बोलेंगे, अल्लाह तबारक व तआला के सामने बोलेंगे, तो ये आदमी कहेगा कालू अंतकन अल्लाह उल्लदी, कि तुम मेरी खिलाफ क्यों गवाही दे रहे हो, कि तुम खामोश क्यों नहीं रहते, ज़बान को ताला लग जाएगा, ज़बान नहीं बल्कि वो चीज़, वो दरो दीवार बोलेंगी, वो चीज़ बोलेंगी, तो वो फरमाएंगी वो चीज़ें कि आज हम खुद नहीं बोल रहे हैं, आज हमें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़बान दी है कि हम अल्लाह तबारक व तआला हुकुम से बोल रहे हैं। तो उन चीज़ों में एक हमारा फ़ोन भी होगा, आज हम फेसबुक के ज़रिए से, इंस्टाग्राम के ज़रिए से, आज हमारी वो बच्चियाँ जिनको पर्दा करना फ़र्ज़ था, आज हमारी वो सारी लड़कियाँ, सारी बच्चियाँ, उनका इंस्टाग्राम पर एक एक आईडी बनी हुई है, और वो इंस्टाग्राम पर नाच रही हैं, डांस कर रही हैं, खुलकर डांस कर रही है, और कोई मना करने वाला नहीं है। और आज हमारा नौजवान तो बेलगाम हो गया है, बिल्कुल बेलगाम, उसको समझाया तो हम उसको दुश्मन नज़र आते, उन्हें हमारे को दुश्मन समझता, ये तो मेरा दुश्मन है, भाई हमें कोई दुश्मनी नहीं है, या हमें यह है कि भाई आप फ़ोन गलत इस्तेमाल नहीं करोगे तो हमें करोड़ों रुपये मिल जाएंगे, या आप अपनी पूरी ज़मीन हमारे नाम करवा दोगे, भाई आपकी हमारी नस्बत जुड़ी हुई है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से, ये हमारी ड्यूटी रसूलुल्लाह ने लगाई हुई है कि कद बदलगतु, कि अल्लाह तबारक हुजूर ने फरमाया कि मैंने तुम तक ये अपना दीन पहुंचा दिया है, अब तुम्हारे जो उम्मत के उलमा हैं उनका फ़र्ज़ है कि वो आगे दीन को पहुंचाए, तो आप हमारे भाई हो। इन्नमल मुमिनून इख्वतुन फअस्लिहु बैन अख्वैकुम, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे कि एक मुसलमान, एक मोमिन दूसरे मुसलमान का भाई है, तो हम आपको समझा रहे हैं इसलिए नहीं कि दुश्मनी है, हमें आप बुरे लगते हो, हमें कोई दुश्मनी है, हमें कोई नफरत, इसलिए नहीं, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से आपकी हमारे से निस्बत है, इसलिए हम आपको समझा रहे हैं। इसलिए फ़ोन का इस्तेमाल सही होगा तो सारी चीज़ें आसान होंगी, फ़ोन का अगर इस्तेमाल गलत है तो आज हम बिगड़ेंगे, कल को हमारा बच्चा भी बिगड़ेगा। आज हमारा छोटा सा बच्चा कार्टून से शुरुआत करता है, कहाँ से, कार्टून से, और हम लोग बोलते हैं आज तो ये हाल हो गया कि रिश्तेदारी में गए और हमारा एक साल का, दो साल का बच्चा है, तो हम फ़ख्र से बोलते देखो हमारे बच्चों को इसको फ़ोन चलाने आता, ये डूब मरने की बात है, वरना अपने बच्चों को रिश्तेदारी में ले जाकर बोलना देखो हमारे बच्चों को पांचों कलमे याद है, देखो हमारे बच्चों को ईमान मुफस्सल, ईमान मुजमल याद है, दुआ कनूत याद है, आयतुल कुर्सी याद है, और इसको जो है अम्मा पारा, आधा पारा याद है, इसको 20 सूरह याद है, ये बोलना, ये नहीं बोल के क्या बोलते देखो मेरे बच्चों को, छोटा बच्चा 2 साल का है, उसको देखो पूरा फ़ोन चलाना आता है, देखो, और ये भी खुश होते हैं, भाई दिखा बच्चा जाके, और इसको लोग खोलना भी आ गया, इसको ये भी आ गया, वो भी, ये इसकी पहली सीढ़ी है, पहला कदम है, आज ये कार्टून देखेगा तो बच्चे खुश, वालिदैन खुश होते हैं, मेरा बच्चा कार्टून देखता, कोई ऐसी चीज़ नहीं देखता, आज कार्टून देखेगा, कल को मूवी देखेगा, फिर फिल्म देखेगा, और फिर उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखेगा, फिर एक दिन आएगा कि वालिदैन का नाफरमान बनेगा, अब वालिदैन से फिर आईफोन मांगेगा, वालिदैन आईफोन दिला रहे तो ठीक है, वरना एक दिन ऐसा आएगा या तो ये खुदकुशी कर लेगा, वरना वालिद साहब को कत्ल कर देगा। आप न्यूज़ उठा कर देखें, कल परसों की न्यूज़ है, एक बेटे ने अपने बाप को मारा, कत्ल किया, और उसके 22 टुकड़े करे और उसको फ्रिज में रखा, वालिद साहब को फ्रिज में, और थोड़े थोड़े टुकड़े वहाँ से लेके जाता, रोज़ाना फेंकता था, फिर मालूम हुआ, तफ्तीश हुई तो राज खुल गया, तो वालिद साहब का कत्ल क्यों किया, महंगे फ़ोन के वास्ते, मेरे को महंगा फ़ोन नहीं दिला रहे वालिद साहब को कत्ल कर दिया। आप कितने उठा कर देख ले, एक लड़के ने तो अपनी माँ को कत्ल कर दिया, माँ को, जो माँ 9 महीने तक जिसने अपनी कोख में रखा है, और 2.5 साल तक जिस माँ ने दूध पिलाया है, और 10 साल तक जिस माँ ने जो है पाखाना धोया है, उस माँ को भूल गया, फ़ोन के लिए माँ को कत्ल किया, यकीन ना आए तो आप सर्च करके देखें नेट यूट्यूब पर, आपको मालूम होगा। तो आज हमें अगर अपने बच्चों को फ़ोन से बचाना है तो खुद बचना है। मैं सोचता हूँ कि मैं तो सारा वाहियात का काम करूँ, मेरा बच्चा बच जाए, ऐसा नहीं होता भाई, पहले खुद बचेंगे तो बच्चा भी बचेगा। तो अब हमारा बच्चा फ़ोन देख रहा है, लोग शिकायत करते हैं बच्चा फ़ोन क्यों देख रहा है, आपने तो आदत डाली है बच्चों को, फ़ोन दिया किसने आपने, रिचार्ज कौन करा रहे, आप करा रहे, रिचार्ज मत कराओ, कोई तबाही आ जाएगी क्या। हाँ, बीवी के पास फ़ोन होना चाहिए, तो बीवी के पास एक फ़ोन होना चाहिए, तो बीवी को थोड़ा पैसों का रिचार्ज करा दे, खाली फ़ोन करने के वास्ते, भाई औरत घर में बोर हो जाती है, काई को बोर हो जा रही है भाई, घर में नमाज़ पढ़, कुरान पढ़, औरत के पास तो कितने मौके हैं, घर में पूरा काम कर, और कितने काम है, और औरत आपस में एक दूसरे से बात करनी है, चुगली, झूठ, इतने धोखा फरोड, और घरों में तलाक तक की नौबत आ गई, ये सारी जो है नौबतें ये फ़ोन की वजह से नौबत है। तो इंशाल्लाह आइंदा बात जो है जो रह गई है, इंशाल्लाह आइंदा जुमे को तो हर आदमी जो है ना ये ऐसा कोई काम ना करे कि मरने के बाद मेरे को जलील होना पड़े। मौत का कोई मालूमात नहीं है, मौत कब हो जाए, कब आदमी मर जाए। एक आदमी हुसैन भाई हमारे यहाँ जिनकी इलेक्ट्रिशियन की दुकान है, यहीं बैठते थे, अचानक मौत आ गई, कल वफात हो गई, कल इंतकाल हो गया उनका, तो यहाँ बैठते थे उन्होंने हमारे सामने, यहाँ उनका इंतकाल हो गया, तो मौत का कुछ पता नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला उन पर रहम फरमाए, करम फरमाए, उनके साथ नरमी का मामला फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला उनकी कब्रों पर अरबों करोड़ों जो है रहमत नाजिल फरमाए। तो तमाम मरहूमिन के लिए दुआ भी करें हम, और अपने लिए ईमान के खात्मे के लिए दुआ करें। आजकल तो ऐसी मौत हो रही है, एक आदमी गया रिश्तेदारी में और रिश्तेदारी में पहुंचा नहीं, बीच में तालाब में डूब के मर गया, तो उसमें से हम भी हो सकते हैं। तो अपने मौत की खात्मे की दुआ करें कि मेरा जो खात्मा हो ईमान पर खात्मा हो, अच्छी मौत की दुआ करें। आदमी एक आदमी रिश्तेदारी में जा रहा है, मालूम हुआ एक्सीडेंट होकर मर गया,
तो बुरी मौत से आदमी दुआ करे, अल्लाह मेरी बुरी मौत ना आए, अचानक आने वाली मौत ना आए मेरी, मेरी जब मौत आए अल्लाह ताला इस हाल में मौत आए कि अल्लाह तुम मुझसे राज़ी हो, और ईमान की हालत में मौत आए, तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। उमा अलैना इल्ला अल बिलाह।